इश्यू हो गया सर। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। येदियुरप्पा जी मुख्यमंत्री हैं, अच्छा काम कर रहे हैं और मुख्यमंत्री रहेंगे। और कोविड के समय में उन्होंने अच्छा काम किया, सभी मंत्रियों ने अच्छा काम किया, पार्टी ने बहुत अच्छा काम कोविड के दौरान काम किया, अच्छा काम किया सभी ने, ऐसा कोई बात नहीं है। सर इशू क्या है? येदियुरप्पा खुद बोला अगर हाईकमांड मांगे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। ठीक है, तो उन्होंने बोला, वो तो सबको बोलना ही चाहिए कि पार्टी के हाईकमान पे ही सबका विश्वास रहता है। और हमारे यहाँ हाईकमान ऐसा है जिसपे सभी राज्य के जो अध्यक्ष हैं, मुख्यमंत्री हैं, नेता है, सभी का हाईकमान पे विश्वास है। और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा जी और सभी केंद्र के जो हमारे नेतृत्व है, उस पर प्रदेश के जो नेतृत्व है उनका पूरा भरोसा है, उनसे मार्गदर्शन लेते हैं। उन्होंने कोई गलत नहीं बोला। सर, हाईकमांड के सामने सीएम का रिजर्वेशन के बारे में कुछ चर्चा हो रहा है? नहीं, ऐसा कोई चर्चा नहीं है। ऐसा मैं कहा कि येदियुरप्पा जी अच्छा काम कर रहे हैं और मुख्यमंत्री के रूप में और मेहनत भी कर रहे हैं और साथ में सब मंत्री और विधायक भी अच्छा काम कर रहे हैं। पार्टी के संगठन येदियुरप्पा जी ने कंटिन्यू होता है। हाँ, कंटिन्यू। बट कुछ MLA साइनिंग कैंपेन कर रहा है। नहीं, अगर किसी विधायक के मन में कुछ भी बात होगी, कुछ ग्रीवेंसेस होगी, तो मैं जा रहा हूँ उनसे बात सुन लूँगा भाई। उनको पार्टी के काम को और कर्नाटक की जनता की सेवा के लिए, अपने क्षेत्र की सेवा के लिए काम करना चाहिए। जाके बात कर लूँगा, कोई तब लेजिस्लेटिव पार्टी मीटिंग भी होगा क्या? अब वहाँ जाके के देखेंगे क्या क्या होता है। सर, बहुत लोग पार्टी के अपोज और सीएम के अपोज स्टेटमेंट दे रहे हैं, और स्पेशली मिनिस्टर वाले ही दे रहे हैं। CP योगेश्वर डायरेक्ट ही बोल दिए थे। नहीं, देखिए, इस प्रकार का स्टेटमेंट एक दो लोग देते हैं, लेकिन मेरा कहना है कि ऐसे सार्वजनिक रूप से किसी को स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए। अगर किसी के मन में कोई बात होगी तो हम जाएंगे, उससे बात कर लेंगे, लेकिन सार्वजनिक रूप से पब्लिक में किसी भी को स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए। और जो दिए हैं उनसे ज़रूर बात करेंगे, ऐसा स्टेटमेंट क्यों दिया है। सर, ये तो चीज़ है। हाँ, चुनाव के वजह से मतलब पार्टी का संगठन में थोड़ा चेंजेस हो रहा है, राज्याध्यक्ष भी बदल हो सकता है बोल को। देखिए, र्यूमर, इस प्रकार के र्यूमर नहीं करने चाहिए। हमारा प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में बहुत अच्छा संगठन का काम हो रहा है। सारे गतिविधियाँ संगठन के जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है, बहुत अच्छी तरीके से ज़मीन पे हम लोग काम कर रहे हैं। और संगठन पूरी की पूरी प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में पूरा का पूरा संगठन अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। कोई चेंजेस नहीं, कोई चेंजेस दोनों नहीं है। अध्यक्ष ये सब काल्पनिक प्रश्न है, दोनों काल्पनिक प्रश्न, इमेजिनरी, ऐसा कुछ नहीं है।